सिंध के शहर दादू के एक सरकारी स्कूल में दावत इस्लामी के शोबा FGRF के तहत इमदादी कैंप कायम किया गया। मुफ्ती अली असगर अत्तारी मदनी भी FGRF के जिम्मेदारान के हमरा इस जगह पहुंचे और सैलाब मुतासरीन से मुलाकात फरमाई। मकामी जिम्मेदारान ने मुफ्ती अली असगर अत्तारी मदनी को सैलाब से मुतासरा इलाकों की सूरत हाल बताई। बाद में मुफ्ती अली असगर अत्तारी ने दीगर जिम्मेदारान के हमरा सैलाब व बारिश से मुतासरीन में खाना तकसीम किया और दुआ भी फरमाई। दूसरी जानिब मोरो और इसके अतराफ गाँव देहात के सैलाब मुतासरीन के लिए खाने के पैकेट्स बनाकर सैलाब से मुतासरा इलाकों की जानिब रवाना किए गए।